अस्सलाम वालेकुम गाइस। जब भी ये बाइक किसी खड्डे वाली जगह से गुजरती है या कोई जंप आता है तो वहां से ये बाइक गुजरती है, इसमें एक ठक करके आवाज आती है जो कि इस स्टैंड की होती है, इस मेन स्टैंड की। अब ये मसला अक्सर बाइक के साथ आता है। अब लोग क्या करते हैं, अपने जो स्टैंड होता है उसको किसी चीज के साथ बांध देते हैं या फिर स्प्रिंग नया डालने लग पड़ते हैं, जबकि ये इसमें इतनी प्ले होनी होती है लाजमी, ठीक है। तो ये हिलना ही होता है। अब इसका हल बहुत ईजी होता है, बहुत ईजी होता है, जो कि मैं आपको बताऊंगा। ये देखिए, ये इस तरह की एक रबर होती है, ये इसके यहाँ पर लगी हुई आती है। अब अक्सर बाइक की वो टूट के गिर जाती है या घस जाती है या खराब हो जाती है या लगी नहीं होती। तो हमने इस तरह की सिर्फ 10 रुपए की एक रबर लेनी होती है, मैं आपको करीब से भी दिखाता हूँ। ये लगानी होती है हमने यहाँ पर, जिससे ये हमारा बजे भी सही तो आवाज नहीं आती। ये जो आवाज है ये बहुत डिस्टर्ब करती है जब भी बाइक किसी खड्डे से गुजरती है। इवन डैड के हल्का सा भी कोई जाम पाए तो वहां पर भी ये आवाज आती है। मैं आपको ये करीब से दिखाता हूँ। फ्रेंड्स, मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ कि ये हमारा स्टैंड है और ये सलेंसर के साथ पतली लगी हुई आती है, ठीक है। यहाँ पर हमारी लगेगी ये रबर। इसकी मैं आपको लुक दिखा देता हूँ। ये इस तरह की होती है, ये आपको बाजार से आसानी से 10 से 20 रुपए की मिल जाएगी। इसको आपने ऐसे ओपन कर लेना है, ये इस तरह की होती है। और एक मिनट, यहाँ पर आपने लगा देना है। देखिए, कहीं भी ऐसे हरा दें ऐसे करके ना, उसके बाद ये पेज आप लगा दें इसके ऊपर। ये हाथ से टाइट हो जाएगा। ये देखिए, ये इस तरीके से टाइट हो गया। अब आप इसको यहाँ पर, तो ये देखिए, अब वो वाली आवाज नहीं आ रही, ठीक है। अब ये टकराएगा तो रबर पे टकराएगा, जो कि आवाज बहुत कम आएगी। और ये देखिए, तो बस यही थी आज की वीडियो। मैंने आपको सारा एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और मजीद ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करें। थैंक्स एंड बाय बाय।